ओह वाह, ये क्या, सारे के सारे जंगली जानवर आज तो पिकनिक पे जा रहे हैं। ओह वाह, ये पिकनिक कहाँ हो रही है? ये पिकनिक तो जंगल के दूसरी तरफ हो रही है, इधर यहाँ पे साइड में हो रही है क्या ये? हाँ, और ये सारे के सारे जानवर देखने आ गए हैं गाड़ियाँ ले लेके अपनी। अच्छा, ये गाड़ियों में बैठ बैठ के आए होंगे। हाँ, गुड़िया भी देखने आई है पिकनिक। ये गुड़िया की बड़ी वाली बस में आती है गुड़िया तो अपनी। हाँ, इस वाली बस में। अच्छा, ओ ये देखो, जेब्रा तो अपनी स्पोर्ट्स बाइक लेके आया है आज। आपको तो पता भी नहीं है, ये ज़ेब्रा नहीं है, जिराफ है। ओ वाह, जिराफ, ये तो हाँ सही बोल रहे हो तुमको। मेरी नॉलेज बहुत अच्छी है। चलो कोई नहीं, अब जेब्रा को आगे भेजो जंगल में, पिकनिक के लिए लेट हो रहा है। ये जिराफ है और ये लंबी गर्दन वाला है। अरे पिकनिक की तैयारियां तो दिखा दो बच्चों देखो को। पिकनिक की तैयारियां कितनी अच्छी हो रही है, और ये गेम खेलने वाला, वाह। इसमें क्या घेरेंगे, किंतु घेरेंगे क्या इसमें? हाँ जी, ओके, चलो चलें? बिल्कुल चलिए, चलो चलो जल्दी जल्दी। वाह, जिराफ तो पहुंच गया है। इसके पीछे पीछे कौन कौन आ रहा है? ये देख लो ना, जंगल का राजा शेर आज तो ट्रैक्टर चला रहा है। ओ वाह, कितने अच्छे से चला रहा है ये तो। और इसके पीछे कौन कौन है? ये देखो, घोड़ा, बारहसिंगा, बकरी, खाने का सामान साथ में। अच्छा, पिकनिक पे खाने का सामान भी लेके जाते हैं। और क्या, आप लेके गए थे? चलो फिर लेके चलते हैं। ये देखो, ओह वाह, ये पीछे पीछे कौन है? ये बत्तख है, ट्रैक्टर चला रही है ये भी। वाह, बत्तख ट्रैक्टर चलाती है। 3 जंगली जानवरों को लेके जाती है वाह, और कितना साथ अच्छा में लग रहा है। पार्ले जी का बिस्कुट खाती है। वाह, चलो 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 जल्दी चलो। ये देखो, इसे चल पड़ी। वाह, इसके पीछे कौन है? ये है हमारी बत्तख, बड़े ट्रैक्टर के साथ। ओह वाह, ये तो बहुत मस्त ट्रैक्टर लग रहा है मुझे, रेड एंड ग्रीन कलर का। हाँ, ब्लू कलर भी है इसमें। चलो फिर जल्दी से इसको भी पिकनिक में भेज दो। और ये देखो, बिल्ली आ गई अपनी कार लेके। ओह, बिल्ली तो कितनी अच्छी लग रही है कार ले जाके। और ये क्या, बत्तख कितना बड़ा डंपर ट्रक चला रही है। ओह वाह, डंपर ट्रक, डंपर ट्रक। ये देखो, गुड़ियाएं बैठी हैं डंपर ट्रक में, 2 गुड़िया, पार्ले जी का बिस्कुट साथ में। ओह नो, ये क्या, ये तो अपना घर भी लेके आई है। ओह, पिकनिक में अपना घर भी लेके आ गई साथ में। क्या अगर सोना पड़ा तो सो जाएंगी। और क्या, सही बात है। ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। चलो फिर इसको देखो, आगे कौन आ रहा है? आगे तो मुझे लग रहा है बहुत कमाल का साइकिल वाला आ रहा है। वाह, और इसका एक पैर भी उतर गया इसकी साइकिल से। चलो ये भी पहुंच गया है। अच्छा, अब आएगी हमारी जेसीबी। भाई कहीं भी पिकनिक में कुछ भी सामान उठाने की जरूरत पड़ जाए, चली जेसीबी। ये देखो, वाह, जेसीबी भी पहुंच गई जंगल जेसीबी में। पहुंच गया तो पिकनिक में। ओह वाह, गोल गोल साइकिल वाला। वाह, कितनी अच्छी लग रही है चलते हुए, गोल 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 गोल। वाह, मजा आ गया इसको देख के तो आज। ओह वाह, पिकनिक पे तो ये वाला गेम खेला जाएगा। तुम्हें पता है इस गेम को कैसे खेलते हैं? नहीं नहीं, मुझे तो पता ही नहीं है। ओह वाह, तो फिर मैं बता देता हूँ इस गेम को कैसे खेलते हैं। जल्दी जल्दी बताओ, सारे जंगली जानवर भी वेट कर रहे हैं। तो फिर एक काम करते हैं, हम अपनी बॉल डालेंगे इसमें ना, ब्लू और पिंक कलर की बॉल्स होती है और सारी बॉल को मैच करना होता है। अच्छा, हाँ जी, जंगली जानवर ध्यान से देख लो, अगली टर्न आपकी है। और ये मेरी बॉल भी आ गई है। आपकी बॉल तो बीच में अटक गई है। ओह वाह, आपकी पिंक वाली तो नीचे गई, अब मैं अपनी ब्लू वाली डालूंगा। आपकी तो ब्लू वाली भी अटक गई है। ओह नो, ये क्या हो रहा है? आपकी भी अटक गई है। अब ये लो मेरी ब्लू वाली। और ये देखो, मैं चीटिंग कर लूंगी थोड़ी सी, इसको यहाँ से डाल। अब हमारी डॉल दोनों थॉमस में और कार में रेस लगवा रही है। हमारी दोनों डॉल खरीदने पहुंची आज बहुत सारी कारें। ये देखो कितनी सुंदर सुंदर कार है यहाँ पे। ये देखो, एक से एक बढ़िया बढ़िया कार। आज हमारी दोनों डॉल खरीदने पहुंची हैं ये सुंदर सुंदर कारें। अब ये सारी कारों को चला के देखेंगी, जो इनको अच्छी लगेगी वो ये दोनों डॉल खरीद लेंगी। देखते हैं भाई सारी कारों को चला के डॉल को कौन कौन सी कार अच्छी लगती है। ये तो बस है बड़ी वाली, ये तो बहुत बड़ी बस है। अब देखते हैं दूसरी नंबर पे कौन सी आएगी। ये भी बहुत बड़ी बस है। अरे वाह, डॉल इतनी सारी कार खरीदने पहुंची है आज तो। जो कार डॉल को पसंद आएगी वो कार डॉल खरीदे। वाह, ये कार तो बहुत सुंदर है। डॉल मुझे लग रहा है यही कार खरीदेंगी। ये देखो, ये कार कितनी सुंदर है। डॉल मुझे लग रहा है यही कार। ये कार तो डॉल के पास ही जा रही है। ये कार तो डॉल के पास गई। ये वाओ, ये देखो पुलिस वाली कार। ये देखो पुलिस वाली कार। ये देखो एक और कार। ये देखो छोटी कार। वाओ, ये देखो मोटरसाइकिल, बाइक। वाओ, और ये आ गई बहुत बड़ी बस, बहुत बड़ी बस, रॉकेट वाली।
ये एक और कार, वाओ। ये एक और कार, वाओ, कितनी सारी कार है। हमारी डॉल सारी कारों को देख रही है ध्यान से। ये देखो एक और कार आ गई लाइन में, वाओ। अब हमारी डॉल दोनों थॉमस में और कार में रेस लगवा रही हैं। इनको जो भी अच्छा लगेगा ये वो ले लेंगी। ये देखो थॉमस और कार, हमारी डॉल दोनों में रेस लगवा रही हैं। इनको जो अच्छा लगेगा ये दोनों में से एक चीज ले लेंगी आज। वाओ, ये देखो कार देखो, थॉमस देखो हमारा। वाओ, थॉमस जीत रहा है, कार पीछे चल रही है। अब देखते हैं हमारी दोनों डॉल क्या लेंगी। क्या लोगे डॉल आप क्या लोगे डॉल? इस डॉल को हमारी थॉमस पसंद आया है, ये थॉमस के साथ साथ जा रही है। ये देखो ये थॉमस के साथ साथ चल रही है। हमारी इस डॉल को थॉमस पसंद आ गया, वाओ। और हमारी पिंक डॉल को अपनी पिंक बस पसंद आ गई, वाओ। ये देखो पिंक डॉल को पिंक बस पसंद आ गई और हमारी इस ब्यूटीफुल डॉल को थॉमस पसंद आ गया। इन दोनों ने ये खरीद लिया। हमारी इस डॉल ने कार खरीद ली और हमारी इस डॉल ने थॉमस खरीद लिया। ये देखो साथ में जा रही है थॉमस के। ये देखो पिंक डॉल इसके साथ जा रही है। बाय बाय दोस्तों।